एगर आप SBI Card App का username और password भूल गए हैं तो आप इसे कैसे forget कर सकते हैं इसका complete process इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं SBI Card App का username और password फॉर्गेट करने के लिए SBI Card App को open किजिए open करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface होगा इस एफ में login करने के लिए हमें MPN या password की जरूरत है जो की हम भूल चुके हैं इसे forget करने के लिए forget login detail पर क्लिक करना है यहां हमें दो option दिये गए हैं अगर आपका username लोक हो गया है तो यहां से unlock कर सकते हैं हम यहां अपना password भूल गये हैं इसलिए forget password पर क्लिक रहेंगे इसमें अपना credit card का number फिल करना है अगर आपके पास एक से अधिक credit card है तो किसी भी एक credit card का number फिल करना है इसमें उस credit card का CVB number फिल करना है उसके बाद इसमें credit card holder का date of birth फिल करना है सारा detail carefully fill करने के बाद generate OTP पर click करना है आपके register mobile number पर एक OTP आएगा OTP को यहाँ fill करना है उसके बाद submit पर click करना है यहाँ हमारा username so हो रहा है आप इसे note करके रख लेंगे अब आपको 12 digit का एक strong password fill करना है जिसमें एक uppercase, एक lowercase, एक number और एक special character होना चाहिए आप जो password रखना चाहते हैं उसे दुबारा से यहाँ fill करना है उसके बाद update password पर click करना है finally हमारा password forget हो गया है अब हम इस password का use करके SBI card app में login कर सकते हैं